हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आज मैं नदी के पास आया था तो उधर एक बंदा क्रैब पकड़ रहा था नदी में। उसको हिंदी में बोलते हैं खेंकड़ा। तो बहुत सारा पकड़ा हुआ था उसने, तो बेच भी रहा था। तो मैंने सोचा कि ले लूँ उसको। तो मैंने उसको 500 रुपये में ख़रीदा था। तो बहुत सारा था, उसने मुझे एक थैली में भर के दिया था। तो उसको मैंने निकाल के बर्तन में डाला। तो सारा जो खेंकड़ा था सब ज़िंदा था वो। तो ऐसा लग रहा था कि बहुत वाइल्ड है। क्योंकि मैं जब भी बर्तन के अंदर डाला उससे निकल के बाहर आ रहा था। एक निकलता है तो थोड़ी देर बाद दूसरा निकल रहा था। सब जिंदा था, क्योंकि उसको हाथ से नहीं पकड़ सकते हम लोग, क्योंकि उसका जो पैर होता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। एक बार पकड़ लेगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, मतलब बहुत पेन होता है। तो छोड़ता ही नहीं है एक बार पकड़ लेगा तो मैं इस खेंगड़े को पकड़ने के लिए कोशिश कर रहा था प्लकर से भी, लेकिन नहीं पकड़ पा रहा था क्योंकि बहुत स्लिपरी था। पता नहीं, जैसे पकड़ने का कोशिश कर रहा था छूट जाता था, और इतना तेज़ी से भाग भी रहा था तो पकड़ नहीं पा रहा था प्रॉपरली। और ये जो नदी का केंकड़ा जो होता है ये बहुत टेस्टी होता है, क्योंकि नदी का जो पानी होता है नमकीन होने की वजह से ज़्यादा टेस्टी होता है। तो आप देख सकते हो ये कैसे बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है पकड़ने में, और बर्तन में बैठ ही नहीं रहा है, से बिल्कुल बाहर आ रहा है। तो बहुत मुश्किल हो रहा है, देखो आप खुद देख सकते हो।
फाइनली इसको पकड़ के बर्तन में डाल दिया। अभी पका के खाने का है। उससे पहले फ्रीज़र में रखना पड़ेगा। फिर फ्रीज़र में रखने से उसका पैर इजीली निकाल सकते हैं हम लोग। तो आज का यही था वीडियो।